गोरिल्ला भी इंसानों की तरह जुकाम और बीमारियां पकड़ सकते हैं। सोचो, अगर जंगल में कोई गोरिल्ला छींक दे तो बाकी सारे ऐसे रिएक्ट करेंगे जैसे भाई सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करो। बिल्लियों के दिल की धड़कन इंसानों से तेज होती है, 110 से 140 बीट्स प्रति मिनट। मतलब जब तुम रिलैक्स मोड में होते हो तब भी तुम्हारी प्यारी बिल्ली अंदर ही अंदर डीजे बीट्स पर नाच रही होती है। टाइटैनिक का मलबा धीरे धीरे समुद्री बैक्टीरिया का लंच बन रहा है, यानी जो जहाज कभी लग्जरी का सिंबल था वो अब अंडर वाटर ऑन एल यू कैन ईट बुफे बन चुका है। अगर दिमाग हिला हो तो लाइक ठोको, दोस्तों के साथ शेयर करो, अगली बार और खतरनाक फैक्ट्स लाएंगे।